दोस्तों ट्रेन में सफर करने वाले हर व्यक्ति को पता होना चाहिए ये 5 नियम। तो चलिए आइए जानते हैं इस वीडियो में भारतीय रेलवे के 5 नियम के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक करके हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नियम 1, ट्रेन में रात के समय बिना टिकट के सफर कर रही अकेली महिला या बच्चों को टीटी ट्रेन से नहीं उतार सकता है। नियम 2, अगर आपकी ट्रेन रेलवे स्टेशन से छूट गई है तो आप अगले 2 रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ सकते हैं। इस दौरान टीटी आपकी सीट किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं दे सकता है। नियम 3, डेस्टिनेशन आने से पहले